नमस्ते दोस्तों, स्वागत है मेरे इस चैनल होम रेमेडीज बाई सारस्वत। दोस्तों, आज हम बात करेंगे खांसी की घरेलू उपचार के बारे में। बदलते मौसम में खांसी जैसी समस्याएं अक्सर लोगों को परेशान करने लगती हैं और हम रात को ठीक से सो भी नहीं पाते हैं। खांसी की अचूक दवा हर कोई जानना चाहता है। अक्सर लोग खांसी से परेशान हो जाते हैं लेकिन समझ नहीं पाते कि सूखी खांसी का लक्षण कैसे पहचानें। इसके लिए लोग खांसी की टैबलेट या सूखी खांसी का बढ़िया घरेलू उपचार या कफ वाली खांसी की दवा को तलाशते हैं। तो चलिए आज हम आपको बताते हैं खांसी में रामबाण घरेलू नुस्खे। खांसी की असरकारी दवा के तौर पर आप गर्म पानी और नमक का इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके लिए आप गर्म पानी में चुटकी भर नमक डालकर उससे गरारे कर सकते हैं। ऐसा करने से आपको खांसी से हुए गले के दर्द से राहत मिलेगी। आंवला खांसी के लिए काफ़ी असरकारी माना जाता है। आंवला में विटामिन सी होता है जो ब्लड सर्कुलेशन को बेहतर बनाता है। अपने खाने में आंवला शामिल कर आप एंटीऑक्सीडेंट का सोर्स बढ़ा सकते हैं। यह आपकी इम्यूनिटी को मजबूत करता है। पानी भी खांसी में कुछ ऐसा ही कमाल करता है। आप खांसी से परेशान हैं तो गर्म पानी पिएं। यह गले में जमे कफ को कम करने में मदद करेगा। आधा चम्मच शहद में 1 चुटकी इलायची और कुछ नींबू का जूस डालें। इस मिश्रण को दिन में 2 से 3 बार लें। यह घरेलू नुस्खा खांसी की रामबाण दवा साबित हो सकता है। आप हल्दी वाला दूध भी ले सकते हैं। हल्दी वाले दूध एंटीऑक्सीडेंट होते हैं जो संक्रमण से लड़ने में मददगार होते हैं। तो खांसी की दवा के तौर पर आप हल्दी वाले दूध का इस्तेमाल ज़रूर करें। लहसुन भी खांसी से राहत दिलाने में कारगर है। इसके लिए आपको लहसुन को घी में भूनकर गर्मा गर्म खाना होगा। इससे आपको अप्रत्याशित लाभ दिखाई देंगे। अगर आप खांसी से परेशान हैं तो अदरक का जूस पिए। इसमें शहद मिलाकर आप इसका और ज़्यादा फायदा उठा सकते हैं। खांसी के साथ अक्सर बलगम भी हो जाती हैं। यह बेचैनी और दर्द पैदा करती हैं। इससे बचने के लिए आप काली मिर्च को देसी घी में मिलाकर ले सकते हैं। इससे भी आपको राहत महसूस होगी। दोस्तों, आज के इस वीडियो में बस इतना ही। ऐसे सपोर्ट बनाए रखें। अगर हमारा वीडियो आपको अच्छा लगे तो इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।